हाँ तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं, हम इसकी मेन शाफ्ट लाए हैं क्योंकि फार्म टेक की ओरिजिनल पार्ट्स। इसकी MRP है 3043 रुपये। ये फार्म टेक का ओरिजिनल पार्ट्स है कंपनी का। और इसकी शाफ्ट, इसकी मेन शाफ्ट है जो हम नहीं डालेंगे। दोस्तों इसमें इसका फ़र्क है, ये जो नया मॉडल है इसमें कॉलर बनी हुई है और उसमें नए मॉडल में बेरिंग का भी फ़र्क है। तो फिर बेरिंग दो, इसका जो बेरिंग है इसमें भी फ़र्क है। तो इस चीज़ का आप विशेष ध्यान रखें। ये इसकी जो कॉलर है इसका फ़र्क है। इसमें पुराना जो मॉडल आता था उसमें ये कॉलर नहीं और उसका बेरिंग भी बड़ा आता है। ये बेरिंग में फ़र्क है इसकी, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हम इसमें कोन ठोकेंगे। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने इसका जो ये कोन है, कोन ठोक लिए बेरिंग की और इधर हमने ये बड़ा बेरिंग बिठा लिया। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमें इसमें थोड़ा ऑयल लगा लेना है। जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने इसको थोड़ा ऑयल लगा लिया है। हाँ तो दोस्तों, अब हम इसको फिट करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं, हमें इसको इस तरीके से लगा लेना और उसके बाद हम इसका गियर लगाएंगे। करिए, सबसे पहले इसमें ये लगेगी, हमको इसे इस तरीके से लगा देना। इसके जो ये कंगोरे वाले हिस्से, ये कंगोरे वाले हिस्से ये आगे रहेंगे। उसके बाद हमें शाफ्ट डालना है। उसके बाद हमें ये इसका जो कड़ा बोलो या कपलिंग बोलो, जो भी आपकी भाषा में, इसका जो ये कट है ये वाला, ये इस साइड रहेगा। ऐसे आगे की साइड, इधर आगे की साइड रहेगा, फ्रंट साइड। तो हमको इसको इस तरीके से लगा देना है। ये भी बहुत ही आराम से बैठ जाता है। उसके बाद हमें इसका ये जो वाइशर है, इस वाइशर को लगाएंगे इस तरीके से। ये भी बहुत ही आराम से लग जाता है। उसके बाद हमें ये गिरारी लगाना है। रिवर्स गियर की गिरारी है दोस्तों, बैक गियर जिसे बोलते हैं। ये बैक गियर की गिरारी है। ये इसका जो दांते हैं छोटे वाले, ये इस तरीके से लगेंगे ऐसे। उसके बाद फिर एक और वाइशर है, ये हमने वाइशर भी नहीं डाले, इसको लगा लेना है। जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद हमारी जो फर्स्ट वाली गिरारी है, ये फर्स्ट की गिरारी है दोस्तों, फर्स्ट गियर। हमें इसको इस तरीके से लगाना है, ये ऐसे रहेगी। उसके बाद फिर वही प्रक्रिया, ये हमारा जो कपलिंग है, शॉकर जो भी आप बोलते हैं, इसका जो कट वाला हिस्सा है ये इधर ही रहेगा, आगे की साइड, फिर आगे साइड। उसके बाद हमें ये तीसरी गिराई लगा लेना है। ये थर्ड गियर है, इसको इस तरीके से लगाना है हमें, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ऐसा लगेगा। दोस्तों इस तरीके से हमारा ये गियर कंप्लीट हो चुका है, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। उसके बाद हमें ये इसका जो वाइशर है, ये वाइशर लगाना है इस तरीके ऐसे। और उसके बाद हम ये इसका आउटर नोच पिलार की मदद से इसको टॉप को बिठा लेंगे ना, बैठ जाती है बहुत ही आराम से, जैसा कि आप देख सकते हैं। लॉक लगने के बाद हमें इस नोच पिलार की मदद से इसको घुमा के चेक कर लेना है। दोस्तों में अभी इसकी टॉप शाफ्ट के बेरिंग में थोड़ा ऑयल लगा लेना है। उसके बाद हम इस बेरिंग को लगाएंगे। आप देख सकते हैं, हमने इसको ये लगा दिया थोड़ा ऑयल लगा के। हम इसमें टॉप लगाएंगे। हमें इस बेरिंग में भी थोड़ा ऑयल डाल लेना है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। इधर उसके बाद हमें उसको इस तरीके से हमने उसका बेरिंग इसमें लगा दिया। चाहे तो आप बेरिंग इस पर भी लगा सकते हो, ऐसे हल्के से। हमें ऊपर भी आप उधर जाओ, हाँ थोड़ी देर भाई।
की मदद से इसे धीरे धीरे बिठा लेना। हाथ का इशारा। हाँ तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसको हैमर की मदद से बिठा लिया है और ये हमारा ये कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसमें लॉक लगाएंगे। तो पेच कर दे भाई। हाँ तो हमारा ये लॉक लग चुका है। जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसका लॉक कंप्लीट कर लिया। अब हम इसको लीवर वगैरह जो भी है इसके जो लीवर है वो लगाएंगे, इसका ये लगाएंगे। हाँ तो हम इसका भी ये लीवर फोर्क लगाएंगे। ये फोर्क इस तरीके से लगेगा। और ये इसकी डंडी। उसके बाद हमें इसका ये लगाना है, ये जो इसका कैप्सूल है हमें इसको लगाना है ग्रीस की मदद से। हल्का सा ग्रीस लगा के हम इसमें बिठा लेंगे इसको। इधर दिखा, इधर दिखा, यहाँ दिखा। ये इस जगह लगेगा, ये ऐसे लग चुका है। अब हम इस फोर्क को लगा लेंगे। ये बहुत आराम से बैठ जाता है, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। बिल्कुल हल्का हाथ से इसको बिठा देना है। दोस्तों इसके अंदर जो कैप्सूल रहता है ये अंदर टाप का, उसको हमें अंदर बिठा लेना। उसके बाद ये हमारी शाफ्ट जाएगी अंदर। हाँ तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इसको कंप्लीट बिठा लिया है। अब हम इसका ये होल मिलाएंगे। ये वाला होल इसमें बैठेगी, तो हमको बड़ा आसानी से ये होल मिला लेना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद हमें इसका नट लगा देना है। हम नट ये इसका बाद में टाइट करेंगे, पहले हम इसके अब हम इसके ये फर्स्ट गियर और तीसरे का फोर्क लगाएंगे। ला भाई, ये इसका फर्स्ट और तीसरे का फोर्क है। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें एक हिस्सा ये टेपर वाला है, तो ये ऐसे नहीं लगेगा। जो इसका टेपर वाला हिस्सा है, ये टेपर वाला हिस्सा ये इधर हमें इसको इस तरीके से लगाना है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये ऐसा बैठ चुका है। इसमें कुछ भी हमें लगाने की ज़रूरत नहीं है। छर्रा वगैरह इसमें कुछ कंपनी ने कोई सिस्टम नहीं दिया है। और जो हमने छर्रा लगाया है उसी से कंट्रोल होगा। और इसको लगा लेते हैं। इसकी ये गुट्टी, इसमें 2 रखती है, इनको ये बड़ी आराम से लग जाती है, जैसा कि आप देख सकते हैं। हाँ तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमने इनको लगा लिया। ये बहुत ही आराम से लग जाती है, इसमें हमें कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, बहुत ही आराम से लग जाती है। ये जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हम इसका ये होल मिलाएंगे। हमने इसके ये फोर्क लगा लिए हैं। अब हम इसके ये नट कस देंगे। 10-11 का जो रोटी या पाना से नट कसाते हैं। पेचकस तो मत लगा। 14 का रिंग बना दे, ये गोटी दे दे। अब हम इनको लॉक कर देंगे 14 के खाने की मदद से, जैसा कि आप देख सकते हैं। गोटी ला इसके लिए। हाँ तो हम इसका ये फोर्क लगाएंगे।
ये जो हाई लो का काम करता है, ये डंडी जो है ये वाली हाई लो की काम करती है और ये इस तरह से लगेगा। बाकी तीनों जो डंडी उधर से लगती है, ये इसको हम इधर से बिठाएंगे जैसा कि आप देख सकते हैं। ये बहुत आराम से बैठ जाती है। हम इस लीवर को उधर अंदर लगाएंगे, इधर ला बिला बिला। दोस्तों थोड़ा दूर ले यार। दोस्तों ये लीवर ऐसे लगेगा, ये इसको इसे नहीं लगाना है। ये जो इसका जो होल का ये छेद है, ये होल वाला, ये होल का छेद हमें इधर रखना है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये लग गया बहुत आराम से। अब हम इसका छेद मिला लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें यह नट लगता है। तो हमारे चारों जो फोर्क है वो कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम इसकी स्ट्रक्चर लगाएंगे। इसके जो हाई लो का जो आता है वो उसको लगाएंगे, प्लेट वगैरह। इसमें शाफ्ट लगेगी, ये डबल क्लच है तो इसमें शाफ्ट लगेगी। उधर हमें एक गिरारी लगाना है, ये डबल क्लच है। चलो हाँ तो दोस्तों इसका हम ये हाई लो गियर की जो गिरारी है ये फिट करेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं हमको इसे इस तरीके से हल्का सा अटका लेना है तिरछा, जैसा कि आप देख सकते हैं। इसकी जो ये कपलिंग है आप इसको कैसे भी लगा सकते हो। हम इसको इस तरीके से लगा लेंगे। ये लग गया। ये हमारा हाई लो का है। ये जो कड़ा और ये आगे जा इसमें लगा हुआ है, अभी हाई का काम करेगा और ये इसमें आ जाएगा। इस वाली गिरारी में अगर वो बैठता है इसमें दांतों में तो वो लो का काम करेगा। अब हम इसको हल्के से इस तरीके से लगा लेंगे, इसको हल्का सा तिरछा करके। ये बैठ गया हमारा, तो ये हमारा बैठ चुका है। अब हम इसको ठोकेंगे हल्के हल्के यहाँ से। कैमरा ला भाई। चलो तोड़ी। तो ये हमारा ये लो गियर का सिस्टम है और उसके अंदर जो है वो आएगा। तो ये हमने बिठा लिया है। अब हम इसकी ये इसमें सील नहीं डाल के और इसका पैकिंग लगा के इसको बिठाएंगे। दोस्तों जैसे कि देख सकते हैं हमने ये आई लो की गिरारी और ये लगा ली है और इधर हमने फोर्क वगैरह भी लगा लिए सारे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर ले, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें। उससे हम जो भी नई वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आपको मिलेगी। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, कमेंट करें और लाइक करें। हाँ तो दोस्तों हमने इसमें सील ठोक ली है, ये वाली सील ठोक के हमने इसके पैकिंग पानी में करके और लगा दिया है। अब हम इसकी प्लेट लगाएंगे, इस तरीके से लग जाएगी आराम से। हमें इसको हैमर की मदद से धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा ठोक लेना। ये इस तरीके से बैठ जाती है। अब हम इसका नेट लगा लेंगे। देखिए आप देख सकते हैं हमने इसको कंप्लीट कर लिया। अब हम इसको घूम फिरा के चेक करेंगे, करके देखेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने इसे एक बार हमें ऐसे गियर को चेक कर लेना। हम ये भी गियर डाल के देखेंगे। ठीक है दोस्तों, उसके बाद हमें ये इसकी जो शाफ्ट है पीटी वाली थ्रेशर गियर की, इसको लगा लेना है। लग जाती है बड़ा आराम से, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद हमें इधर ये गिरारी लगा देना है। लगा इस गिरारी का मुंह बड़ा मुंह बाहर रहेगा, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं।
ये इस तरीके से लगेगी। पकड़ो साफ लगा हुआ इस तरफ से लगा। हाँ, आप देख सकते हैं, इसको इस तरीके से लगा देना है, लग जाती है बड़े आराम से। हाँ यानी ये बार आ चुकी है जैसा कि आप देख सकते हैं। हाँ तो दोस्तों, हम इसकी प्लेट लगाएंगे। इस प्लेट को लगाना है हमें, इसमें बेरिंग लगा हुआ है, चल भाई लगा। ये इस तरीके से लगेगी जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। एल टामी की मदद से हमें इसे टाइट कर लेना है जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तों अब हमें इसका ये नट लगा लेना है जैसा कि आप देख सकते हैं। ये उसमें लगेगा अपने पीटी शाफ्ट में, डबल क्लच का जो काम करती है इस जगह लगेगा। आप वीडियो में देख सकते हैं, ये इस जगह लगेगा। इसका हमें विशेष ध्यान रखना है, ये अच्छी तरीके से टाइट होना चाहिए। इसके बाद हम ये प्लेट लगाएंगे, छोटी प्लेट है ये, उसके ऊपर वो चिलम वाली लगेगी। इसके बाद हमें ये इसकी जो चिलम शाफ्ट है लगा लेना। ये हमारा जो ये थ्रेशर का जो गियर है वो इसमें डबल क्लच का सिस्टम दिया है। इससे हमारे थ्रेशर का कोई लिंक ही नहीं रहा। थ्रेशर का सिस्टम ये जो शाफ्ट है इससे कर दिया कंपनी ने, जैसा कि आप देख सकते हैं। लगा भाई बहुत छोटा आ रहा। हाँ तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं, हमने इसके छर्रे पहले डाल लिए हैं और हमें इसकी स्प्रिंग लगाएंगे। हमने इसका ये आगे से कंप्लीट कर दिया है जैसा कि हमने वीडियो दिखाया। हमें ये स्प्रिंग लगा लेनी है। हमने स्प्रिंग लगा ली, अब ये कैप्सूल लगाएंगे। सबसे पहले हमने इसका जो हाई लोका है वो लगा लिया, लगाओ इसके कैप्सूल जो स्प्रिंग को दबा के रखते हैं, लगाओ लगा लो अपने। दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें। उससे जो हम जो भी नई वीडियो बनाएंगे वो सबसे पहले आपको मिलेगी। अब इसमें गियर का टोपा लगा देंगे और इसके गियर चेक कर लेंगे यही नीचे। उसके बाद हम उसका गियर ज्वाइंट करेंगे। और अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसको लाइक करना तो बिल्कुल ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा हमारे किसान भाइयों को शेयर करें और एक कमेंट करें। तो दोस्तों हम उसके गियर चेक करेंगे। पहले हम इसका ये हाई गियर लगा लेंगे और ये हमने फर्स्ट गियर डाल दिया, ये हमारा ट्रैक्टर गियर में आ चुका है। और जैसे आप देख सकते हैं शाफ्ट घूम रही है, हम जैसे गियर डालेंगे इस पर लोड आ गया है, ये हमारी शाफ्ट घूमने लगी। गियर निकालते ही न्यूट्रल हो जाती है। जैसे हम गियर में डालेंगे कि हम दूसरा गियर चेक करेंगे, जैसे कि आप देख सकते हैं घूम सकती है। फिर हमने तीसरा डाला, ये शाफ्ट घूम रही है। और ये हम टाप चेक करेंगे, टाप में भी आप देख सकते हैं शाफ्ट घूम रही है। जैसे हम गियर में से निकालते हैं न्यूट्रल। अब हम इसका लो चेक करेंगे, वहाँ को फिर ये लो में बहुत धीरे धीरे घूमती है दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, शायद आपको कैमरे में दिख जाए। ये हमारा फर्स्ट ये घूम रहा है, ये न्यूट्रल करते रुक गया। ये हम टाप चेक करते हैं, लगाओ घुमाओ। ये हमारा टाप गियर लग चुका है, लो टाप। और गियर भी हम चेक कर लेंगे। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, हमने इसका ये वाला पार्ट ज्वाइन कर लिया है। तो हम इसका ये वाला पार्ट ज्वाइन करके बताएंगे। इसके कनेक्शन वगैरह सब कंप्लीट कर लिया हमने ये सारे, जैसा कि आप देख सकते हैं वीडियो में। अब हम इसको ये वाला पार्ट जोड़ेंगे। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, हम इसका ज्वाइंट बढ़ाएंगे। लगाओ भाई, धीरे धीरे आना दो। देखो कैसे मांग रहा है। एक मिनट आउट होगा, चलना था इसी जगह। लगा भाई, अंदर घुमाओ, लगाओ लगाओ ज़रा। हाय दोस्तों, मैं आपका दोस्त आपका अपने YouTube मैकेनिक चैनल में आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप देख सकते हैं, ये भी फार्मटेक ट्रैक्टर है जिसका हमने गियर का काम किया है। इसमें तीसरे में आवाज़ आ रही थी और इसका थर्ड गियर में जब हम इसको चलाते थे तो हमारा हाई गियर न्यूट्रल हो जाता था। तो हमने इसकी मेन शाफ्ट चेंज करी है, देख सकते हैं। अभी वही ट्रैक्टर है फार्मटेक 60।
हाय दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं ये तीसरे और हाई में डला हुआ है, थर्ड गियर और हाई गियर में। तो पहले हम इसको चलाते थे तो बहुत ज़्यादा आवाज़ थी, वो वीडियो हम रिकॉर्ड नहीं कर सके, पर हमने अब इसको तीसरे में चलाया। पहले इसका जो हाई न्यूट्रल हो जाता था, अब कंप्लीट चल रहा है, जैसा कि आप देख सकते हैं।